अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय व्लॉग। मेरा फर्स्ट व्लॉग है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लें। ये मेरे हैं 3 जोड़े बजिस के मार्केट से लेके आया था। ये 3 पेयर हैं। अब उनको खाना डालेंगे, यानी सॉफ्ट फिश शौक से खाते हैं, इसलिए हम उनको भिगोई हुई कनक डालेंगे। कनक डाल रही है, अब हम इसका वाटर यानी पानी डालेंगे। पानी क्योंकि पाइपों में गर्म होता है, इसलिए थोड़ा सा निकाल के अब हम ठंडा पानी इनको देंगे। पानी डाल के अब हम जाते हैं इनके पास, और ये दाना अभी इनका दाना भी डालना है। दाने के लिए इनकी बाल्टी ले आया हूँ। अब दाना इनका पहले भी मौजूद है, लेकिन थोड़ा सा और डाल देते हैं। ये शौक़ से खाते हैं, ये भी वगैरह। अब दाना डाल दिया, ये अब इनके पास लेके चलते हैं। दाना मैं इनके क्लोज़ यानी इनके करीब ले आया हूँ। तीनों चीज़ों अब इनके पास पड़ी। अब मैं पहले इनका दाना रखता हूँ, क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है, इसलिए ये थोड़ी सी मुश्किल हो रही है रखने में, लेकिन कोई बात नहीं, रख दिया। दाना रखने के बाद हम इनका सॉफ्ट फूड यानी कनक उबली हुई ये बहुत शौक से खाते हैं। इधर भी वही मसला, कनक भी अब इनकी रख दी है। सॉफ्ट फूड के बाद अब इनकी बारी है कूल वाटर यानी ठंडे पानी की। अब वो रखते हैं। ये पानी भी इनका रख दिया है। अभी नीचे आ गए, ठंडा पानी पियेंगे। इनका दाना साफ़ किया है ना, इसलिए पूरे बरामदे में कंगनी फैली होती है। अब इनका ये झाड़ू लगा के ना ये सारी साफ़ करनी है। अभी झाड़ू ले आया हूँ, अब इनकी साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद आपसे मिलते हैं। अब इनका ये मैंने दाना इकट्ठा कर लिया, अभी ये उठाता हूँ। ये था दोस्तों मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें।